आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को डक्स दिखाने जा रहा हूँ। बतखें मैं अपने दोस्त के पास गया था तो उसके पास बहुत अच्छी नस्ल की बतखें होती हैं। तो पहले तो ये हैं, इसमें से जो 3 बतखें हैं वो मतलब इनके बच्चे हैं, और 2 जो हैं वो बड़ी जो है ना, एक सफ़ेद वाली ये और एक काले वाली लाल मुँह वाली ये दोनों मतलब नर और मादा हैं, और इनके ये 3 बच्चे हैं। बहुत ही अच्छी नस्ल के हैं ये भी। देखो डरते हैं, ये बहुत शाने होते हैं। इनका आप इंसान आप आयाती करें ना। नहीं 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 हमारा पीछे आलातुल घूमता है। ये वाले बस बच्चा है, देखो मामा भी छोटा है, बच्चा पूरा बड़ा है। ये अंडा दिया फिर खुद बैठ गया, अंडे पर खुद बैठा है। ये पीछे आता है ये। ये शायद दूसरा है। नहीं, ये दूसरी नस्ल का है। बाकी 3 लड़की। हमारा अभी उसको लगा रहा है, अभी अंडा देगा बतख। यार कितना महीने का बच्चा बनाएगा, अल्लाह अंडा दिएगा? अभी हमारे खिलाफ भी अगर उठने लग गया तो अंडा देगा ना फिर तो। उसके बाद में यार ये बतखें हैं, ये भी बहुत ही एक अच्छी नस्ल की हैं। ये दूसरी नस्ल की हैं, वो दूसरी की थी। इस वीडियो के अंदर मैं 3-4 नस्ल की जो है डॉग्स हैं वो मैं आप लोगों तक शेयर करने जा रहा हूँ। तो मैंने वीडियो में अपना उस दोस्त के साथ बात किया और किसी वीडियो में बात नहीं किया था। ये इनका खाना होता है जो मुर्गी को खाना डालते हैं ना, फार्मी मुर्गी को, वही खाना इनको भी यहाँ पर दुबई में डाला जाता है यार। तो बहुत ही मतलब एक अच्छी और प्यारी नस्ल की हैं। उसके बाद में यार ये हैं 4 बच्चे। ये बच्चे भाई आपको समझ रहे हो कि ये किसी डग्स के बच्चे के, और डग्स के नीचे हम लोगों ने अंडे रखे नहीं भाई, ये अंडे हम लोगों ने मकीने के अंदर में रखे थे, और वहाँ से हम लोगों ने 4 बच्चे इसके निकाले थे। लेकिन यार खैर यार, ऐसी मज़ीद वीडियो अगर आप लोगों को देखने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो।